अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो? उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, मैं एक इलेक्ट्रीशियन हूँ और इलेक्ट्रीशियन का काम करता हूँ। दोस्तों, मेरा काम है घर जाकर हर किसी के मसले हल करना। इलेक्ट्रीशियन कोई भी इलेक्ट्रिकल चीज़ हो, ख़राब होती हो, जो भी मुझे कॉल मसूल होती है तो मैं घर जाकर काम कराता हूँ। ठीक है तो उसने दोस्तों, सबसे पहले आपने ये मेहरबानी करनी है कि मुझे लाइक करना है, फॉलो करना है। ये मेरी पहली वीडियो है और मैं इस पहली मरतबा यूट्यूब पे आ रहा हूँ। आपने भरपूर ताउन करना है मेरे साथ। जैसा कि अभी मुझे एक भाई की कॉल है कि उसने कहा है कि मेरी वॉशिंग मशीन बहुत ख़राब है, टूटी पड़ी हुई है। अगर मेहरबानी हो सके तो घर आकर वॉशिंग मशीन मेरी देख जाए या बना दे मुझे। तो फिर चलते हैं, उनके घर चलते हैं, देखते हैं क्या मसला है, फिर हल करते हैं। इंशाल्लाह अच्छी वीडियो होगी। दोस्तों, इलेक्ट्रीशियन या इलेक्ट्रिकल का जो भी मसला होगा हम आपके साथ लाइव शेयर करेंगे और लाइव बताएंगे। आप खुद घर बैठकर बना सकते हैं, हम आपको दिखाएंगे कि कोई भी मसला हो कैसे हम बना सकते हैं। तो दोस्तों, चलते हैं फिर उस भाई के घर, देखते हैं कि भाई का क्या मसला है और उसकी बात सुनते हैं। दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और फॉलो करें। आप देख रहे हैं इलेक्ट्रीशियन बॉस। दोस्तों हम जा रहे हैं भाई के घर, रास्ते में हैं अभी। ये आपको दिखा रहे हैं कि दोस्तों ये हम भाई के घर जा रहे हैं। देखें, रास्ता भी देख लें। भाई कह रहा था कि मेरी वॉशिंग मशीन दुकान पर नहीं आ सकती, बहुत सारी उजड़ी हुई है, टूटी हुई है। चलो कोशिश करते हैं कि इंशाल्लाह बन जाए। मुझे लगता है वो सामने घर है। चलो जा रहे हैं, अल्लाह खैर करेगा, देखते हैं क्या मसला है। तो दोस्तों ये देखें, ये सारी की सारी खुली हुई है, सारे का सारा ये सामान इसमें फिट करना है। पहले भी ये किसी ने बनाई है तो ये सेट नहीं थी। देखिए ना, ये सब लगा हुआ है, कुछ ना कुछ ये गम भी लगी हुई है। चलो हम अपनी कोशिश करते हैं। तो इसकी बैक साइड भी देखते हैं कि बैक साइड में क्या है। तो दोस्तों, ये इसकी बैक साइड है, इसने जुगाड़ लगाया हुआ है कई तरीके से। तो ये शॉपर भी बना हुआ है। तो हाँ, ये चीज़, ये पतरी लगी हुई है ना इसके नीचे, ये टूटी हुई है दोनों साइड से। इस साइड में भी टूटी हुई है, उस साइड में भी टूटी हुई है। इस साइड भी टूटी हुई है, ये देखें, ये वाली। तो इसने पानी बचाने के लिए ये शापर लगाए हुए हैं। चलो शापर तो खोलते हैं। बस सारा का सारा जुगाड़ लगवाया हुआ है। तो हम भी जुगाड़ लगाते, लेकिन पक्का लगाते हैं। तो गाइस, सबसे पहले हम यहाँ पे सुराख करते हैं इसमें, ताकि ये टूटी हुई है, ये चीज़ हम यहाँ पे बनाएंगे मजबूती के लिए जी। तो हमने ये इसमें सुराख कर दिया है। एक ये किया है और इसके एक नीचे है, ये आपको नज़र आएगा। हाँ, ये वाला। तो इस पे हम तार लगा के ना इसको मजबूत करते हैं। ये तार भी है हमारे साथ, इसके साथ बांध देते हैं तो फिर मजबूत हो जाएगा। तो दोस्तों, हमने ये तार लगा दी है।
ये अब ये तकरीबन मजबूत हो चुका है। पहले भी हमने आपको बताया था कि इसकी ये जो नक्के ना नक्के ये टूटे हुए हैं, इसकी वजह से हम ये तार लगाए। तो दोस्तों ये जैन है, इसमें हम कोई भी कंपनी की गम लगा देंगे, ठीक है ना। गम लगा कर ना इस पे सेट करेंगे। इस पे ये गम लगा के ये इधर मजबूत हो गया है। और दूसरी साइड पे भी हम ये गम लगा रहे हैं। गम लग गए तो आपने ना इसको हाथ से फैला देना है सारी सारी अच्छी तरह से। वीडियो आपने पूरी देखनी है, बड़ी मेहरबानी होगी आपकी। गम फैल गई है सारी सारी, जिस जगह पे नहीं लगी उसमें ये सेट करते हैं अभी। मुझे लगता है कि ये भी ख़त्म हो गई है। अब ये उल्टा करके ना इस पे फिट करना है ऐसे। ये चारों के चारों बोल्ट इसमें आए, चारों सुराख में। तो दोस्तों ये इधर तकरीबन ये फिट हो गया है। इसकी उल्टी साइड पे ना नट लगेंगे, तो वो हम लगाते हैं अभी। तो गाइस ये हो गई उसकी उल्टी साइड। तो इसमें ये हम फ्रेम लगाएंगे इधर, इसको मजबूती करने के लिए फ्रेम लगता है। उसके बाद वाचलें हैं। हमारे पाकिस्तान में कुछ बंदे ऐसे हैं जो बराबर बराबर करके इसे सेट करते हैं। या लूज हो गया है। ये टाइट हो गया। ये बराबर बराबर टाइट करना है, ना ज़्यादा कम ना ज़्यादा ज़्यादा, बराबर बराबर। अगर एक साइड ज़्यादा टाइट होगी तो इसका बैलेंस आउट हो जाएगा। बराबर बराबर आप सबको टाइट करना है।
तो गाइस ये मुकम्मल हो गई है, इसकी हमने पुली भी लगा दी है। ये तकरीबन मुकम्मल हो गई है। इस साइड पे अब दूसरे साइड पे जाते हैं। तो दोस्तों ये मुकम्मल हो गई है। ये गए इसके एक चक्कर हो गए और ये रिटर्न वापस। माशाल्लाह से फुल तैयार हो गई है। अब ये घूम रही है, आप देख सकते हैं। तो गाइस वीडियो पूरी हो गई है। आपसे गुजारिश है कि आप लाइक करें, फॉलो करें। आइंदा भी अच्छी अच्छी वीडियो बनाकर आपको भेजूँगा।